अस्सलाम वालेकुम गैस, कैसे हैं आप? सब खैरियत से हैं? ये कुछ दिन में वीडियोस नहीं बना सका मसरूफियात की वजह से, तो इसलिए आज आप लोगों के लिए एक नया जोड़ा पेश है। ईरानी तीतर के साथ दखनी मादी छोड़ी हुई है। माशाल्लाह से जोड़ा चेक करें, प्योर असील जोड़ा, और माशाल्लाह से ये ब्रीड भी कर रही है, जो कि इनका सीज़न चल रहा है तीतरों का। माशाल्लाह से चेक करें आप। तकरीबन इसके 12 दिन हो गए हैं अंडों के, मादी बैठी हुई है इस पे। तो अभी माशाल्लाह से तकरीबन कोई 10 दिन रह गए हैं। इंशाल्लाह बच्चों की वीडियो भी दिखाएंगे जब बच्चे निकालेगी ये मादी। और गाइस, आप लोगों से गुजारिश है, जो भाई हमारी वीडियोस देख रहे हैं, जहाँ से देख रहे हैं, तो आप लोगों से गुजारिश है कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक कर दिया करें। तीतरों का शौक़ जो भाई करते हैं, वो ख़ास तौर पे वो चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक कर दिया करें, ताकि अच्छे अच्छे नस्ल के तीतर आप लोगों को देखने को मिले। ये चेक करें माशाल्लाह, ये इसका नर है।